नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल जीवन जीने की कला में। कैसे हैं आप सभी? आई थिंक स्वस्थ होंगे। आइए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सर्दियों का मौसम चल रहा है। सर्दी, जुकाम, खांसी, गले में दर्द जैसी समस्याओं को दूर करने के लिए बेस्ट औषधि है फरन। जी हाँ, इसके संबंध में पूर्णतः जानते हैं। शायद आप लोगों ने बहुत से लोग ऐसे होंगे जो कि पहली बार नाम सुना होगा, बहुत से लोग जानते भी होंगे, पर यह कमाल की औषधि है। इसका फोटो लगा देते हैं, आप सभी पहचान जाएंगे। नहीं तो जिन लोगों को पता है कि आपके एरिया में किस नाम से जाना जाता है, आप कमेंट्स के माध्यम से लिख दीजिए ताकि अन्य लोगों को भी पता चल सके कि आपके साइड में किस नाम से ये जानी जाती है। फ्लू और इन्फेक्शन जैसी बीमारियों से बचाने के लिए ये काफ़ी अच्छी औषधि है। आइए सबसे पहले इस औषधि के बारे में ही जानते हैं कि कहाँ मुख्य रूप से ये पाई जाती है और कैसी ये औषधि है। जी हाँ, असाधारण गुणों और अनगिनत फायदों से भरपूर हिमालय जड़ी बूटी है ये फरन। जी हाँ, जो कि केवल हिमालय के क्षेत्रों में पाई जाती है। यह जड़ी बूटी कई स्वास्थ्य लाभों के मामले में अविश्वसनीय है। प्याज परिवार से इसका संबंध है। यह जड़ी बूटी उत्तराखंड की अल्पाइन घास के मैदानों में मुख्यतः पाई जाती है। यह पहाड़ी क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर कई व्यंजनों में स्वाद के लिए उपयोग की जाती है। फरन केवल स्वाद नहीं बढ़ाती है बल्कि औषधीय गुणों से भरपूर है, समृद्ध है, इसलिए काफ़ी अच्छी औषधि है। इस जड़ी बूटी को अलग अलग जगहों में कई अलग अलग नामों से भी जाना जाता है और इसका लाभ उठाया जाता है। मुख्यतः इसकी खेती जून, जुलाई और सितंबर, अक्टूबर के महीने में की जाती है, लेकिन इसका इस्तेमाल सुखा करके आप पूरे साल तक कर सकते हैं। पूरे साल आपके लिए फायदेमंद औषधि के रूप में कार्य करेगी। उत्तराखंड के लोग इसे मसाले से लेकर के जड़ी बूटी के रूप में तक प्रयोग करते हैं। आइए जान लेते हैं अब इसके स्वास्थ्य लाभों के बारे में। वैसे तो इसके प्रकार के बारे में बात करें तो दुनिया भर में बहुत सारे प्रकार पाए जाते हैं, लेकिन उत्तराखंड की जलवायु और मिट्टी की वजह से ये खास है, वहाँ की मशहूर है और काफ़ी फायदेमंद है। आइए जानते हैं क्या क्या फायदे देती है। सबसे पहले तो ये अपच जैसी बीमारी से राहत दिलाती है। जी हाँ, इस जड़ी बूटी का सेवन आपके पेट को दुरुस्त रखने में काफ़ी फायदेमंद है। यह आपके पेट के स्वास्थ्य को अच्छा बनाती है, बेहतर बनाती है और पाचन को बेहतर बनाती है, इसीलिए काफ़ी अच्छी औषधि है। इसके अलावा यह आपके ब्लड को साफ करने में सहायक है। फरन ऐसी जड़ी बूटी है जो आपके शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकाल देती है। यह जड़ी बूटी आपके ब्लड को साफ कर देती है, ब्लड के अशुद्धियों को दूर कर देती है। इसकी वजह से आपका ब्लड सर्कुलेशन भी बेहतर रहता है बॉडी में, इसलिए आपका हार्ट भी सुरक्षित रहता है। इसके अलावा ये आपके प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत बनाती है। फरन ऐसी औषधि है जिस के अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाले गुण पाए जाते हैं। इस जड़ी बूटी का सेवन कमजोर प्रतिरक्षा तंत्र वाले लोगों के लिए विशेष रूप से लाभदायक है, क्योंकि फरन शरीर को बैक्टीरिया, कीटाणु, वायरस, संक्रमण इत्यादि से बचाने में मददगार औषधि है। और ये सभी से जो बचाती है औषधि, उससे फायदा ये होता है कि आप बहुत सी बीमारियों से बचे रहते हैं, खास करके मौसमी बीमारियों से, फ्लू, इन्फेक्शन और सर्दी, खांसी, जुकाम जैसी बीमारियों से। इसके अलावा यहाँ तक कि ये अस्थमा जैसी बीमारी को भी दूर करने के लिए अच्छी औषधि है। जी हाँ, इसका प्रयोग जरूर करना चाहिए। आप मसाले के रूप में इसका प्रयोग करें, आपके लिए काफी लाभकारी औषधि है ये। तो ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लेकर के आए नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर किया करें। आपका एक प्रयास लाइक, शेयर एंड कमेंट का बहुत से लोगों को लाभ पहुंचा सकता है। सो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट करें। फिलहाल विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से। जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।